फेस्टिवल्स का असली मजा जब फैमिली और फ्रेंड्स घर आते हैं और मैं बनाती हूँ उनके लिए कुछ स्पेशल। तो चलो बनाते हैं 2 रेसिपीज, एक रिफ्रेशिंग और एक स्वीट, विथ माई परफेक्ट पार्टनर लॉयड कलर सीरीज डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर। पेस्टल ग्रीन रेट्रो डिजाइन इज माई किचन शो स्टॉपर। शुरू करते हैं सैफरन लेमनेड से। ग्लास में डालेंगे लेमन जूस, शुगर और आइस। नो आइस, नो वरीज, दिस रेफ्रिजरेटर फ्रीजेस आइस इन जस्ट 29 मिनट्स। जब तक हमारी आइस फ्रीज होती है, बनाते हैं व्हाइट चॉकलेट पान ट्रफल। चॉप्ड पान लीव्स, कोकोनट, फेनल सीड्स, गुलकंद और इलायची पाउडर को मिक्स करना है और इसके छोटे छोटे बॉल्स बना के फ्रिज में सेट होने देना है फॉर 10 मिनट्स। फिर मेल्टेड व्हाइट चॉकलेट में डिप करके रेफ्रिजरेटेड फॉर 15 मिनट्स। वैसे फ्रिज सिर्फ सुंदर ही नहीं, स्मार्ट भी है। इसका AI पावर्ड ऑटो डिफ्रॉस्ट, मतलब मैन्युअली डिफ्रॉस्ट करने की टेंशन ही खत्म। आइस इज रेडी और पान ट्रफल्स भी सेट हो गए। नाउ विल ऐड द आइस क्यूब्स, टॉप इट अप विद सोडा एंड सैफरन वाटर, फिर गार्निश विद सम रोज पेटल्स और बस दोनों डिशेस रेडी। सो मिठाई हो या ड्रिंक्स, गेस्ट हो या सेलिब्रेशंस, माय लॉयड कलर सीरीज डायरेक्ट कूल रेफ्रिजरेटर इज ऑलवेज रेडी। थिंक रेफ्रिजरेटर, थिंक लॉयड।